अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? मेरे सब प्यार खैरियत से होंगे। तो यार आज फिर मैं और साइम आ चुके हैं और आज साइम को आने वाले सेंगे यार। इतना ज़्यादा नहीं करेंगे, बस इससे 3 चीज़ें करवानी है हमने। क्यों करेगा बता ना। ऐसे तो करो भाई। तो पहली हम जो इससे चीज़ करवाने लगे हैं वो है, अभी से यार दस्ती शुरू करते हैं, टाइम नहीं है। तू ना इनमें से किसी भी मुर्गे को या किसी भी चूजे को उठाएगा और उसे किस करेगा। चल शुरू हो जा, जिसको मर्जी। यार अभी साइम का चैलेंज स्टार्ट हो गया। चल साइम। पकड़ ले। वो अंदर गया है, पकड़ा जाए। यार ये इससे नहीं पकड़ा गया, वो बाहर आ गया है। चल इधर से पकड़ ले, तेरे से एक मुर्गा नहीं पकड़ा जा रहा साइम। इनमें से कोई छोटे को पकड़ ले, ये बड़ों से भी तेज है यार। साइम से मुर्गा, ओ पकड़ लिया। ये भाग गया यार, ऑलमोस्ट पकड़ लिया था। पकड़ ले। साइम से एक चूहा नहीं पकड़ा जा रहा है यार। वो खुड्डे में घुस रहा है, इसको ही पकड़ ले। चिट्टे को तू भी अंदर घुस जा इसके साथ ही। और ओ फिर छूट गया यार साइम से। ओ अब साइम ने पकड़ लिया। चल साइम चल, तेरा अब इम्तिहान शुरू हो रहे हैं। दस्ती यार, इसको क्या करें। हाँ मुझे याद है, इधर भाग यार। ये भाग गया, कहते आता हूँ तो ये भी आता है। तो फिर आपको बताते हैं अब इससे मैंने क्या, तो क्या इसने मेरे से करवाया था कि मुझे ज़मीन पे जुबान मरवाई थी, अब इसकी। हाँ भाई चलो सही कर रहा हूँ ना मैं इसके साथ, इसने आपको इतना भगाया यार। अभी साइम करने लगा है चैलेंज। क्यों साइम? चल साइम को मैंने चैलेंज बता दिया कि तूने मिट्टी पे मुंह मारना है। और साइम चल, साइम तेरे लिए कैमरा रेडी भी हो गया। 1 2 3 4 चल यार, टाइम नहीं। और हाथ हटा, नजर भी तो आए हमें। चल जल्दी कर, अभी बचपन वाला काम करना है यार। साइम भाग रहा है, किधर भाग रहा है बच्चू, किधर भाग रहा है यार। ये देखें साइम की जुबान के ऊपर अभी तक मिट्टी लगी हुई है। तो अभी साइम अपनी जुबान धोने जा रहे हैं यार। क्यों साइम कैसा लग रहा है? मेरे तो तूने पूरे मुंह पे मिट्टी मार दी थी, याद है? अभी इसके बाद जो मैं करवाने लगा ना, मैंने जो चीज देख ली है यहाँ पे। साइम की खैर नहीं है यार। अब जो साइम ने करना है ना वो बहुत जल्दी। चल साइम इधर से कोई अपनी पसंद का ना बैंगन तोड़ और इसे कच्चा ही खा जा। खाना नहीं है, मैं बाइट करूँ। नहीं, मुंह के अंदर तो रखना है। चल अच्छा चल। कितना यही तो बोला। ये साइम और की अपनी सब्जियां हैं। हाँ तोड़ ले। चल ईट टाइम। मैं क्यों मारूं? चैलेंज तेरा। ना ओ यार ये सेंग तू अंडा खा रहा है, मैं भी खा रहा। नहीं तूने कहाँ खाया था? वो सेंग गैस नहीं था, वो चैलेंज था। अभी साइम चल। हाँ मार दे। चबा गंदा यार। चबा ना, ये तू ये कैसा सही? चबा एक दांत मार। यार आज के लिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए।